I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. अभी हम जा रहे हैं चिल्लम चौकी। अभी चिल्लम चौकी 1 घंटा दूर है, लेकिन ओलों की बारिश जोरों से और एक दीवार का सहारा मिला, सब वहाँ रुक गए। हाँ बता ना कर भाई तो बहुत ही गरज चमक के साथ ओले। ओहो अल्लाह रहम करे। ओलों की बहुत ही तेज बारिश। हाँ तो हम पसंद आ रहा है चालू दिया। ओलों की बहुत ही जोरदार बारिश और वो भी गरज चमक के साथ। चिल्लम चौकी जाते हुए रास्ते में जोरदार ओले, बहुत ही जोरदार बारिश। लेकिन ये बाबा जी का बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने अपने घर में हमें आस्थाना दिया बैठने के लिए। हमारा भाई है कौन सा हमने बड़ी मेहरबानी, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। अभी हम हैं 10 खरम में। जब यहाँ से गुजर रहे थे तो जोरदार ओलों की बारिश हो गई और हमें मजबूरन मोटर बाइक छोड़ के एक दीवार का सहारा लेना पड़ा। लेकिन भाई का बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने अपने घर में हमें आस्थाना दिया और हमारे लिए चाय बनवाई। बहुत बड़ा हमारा इकराम किया। भाई का बहुत बहुत शुक्रिया, भाई की बहुत बड़ी मेहरबानी, बड़ी बड़ी मेहरबानी। इसलिए तो हम पहाड़ों में जाते हैं क्योंकि पहाड़ जितने खूबसूरत हैं ये लोग भी उतने ही खूबसूरत और सच्चे और अच्छे होते हैं। इस भाई की बड़ी मेहरबानी जिन्होंने घर में हमें आस्थाना दिया। वो लोग बारिश के बाद बहुत ही ज्यादा सर्दी। संगत अभी ये चिलम चौकी पे ये संगत हमारी पूरी लूडो खेल रही है, मजा ले रही है और बिरयानी का ऑर्डर भी दे दिया है। अभी 10-15 मिनट में बिरयानी आएगी, मजा लेंगे। लूडो का मजा भी चल रहा है। हाँ चाचू, कौन जीत रहा है? ओ चाचू, नानू कौन जीत रहा है? आज हम हैं चिल्लम चौकी में और ये है मेरी संगत और हमने ऑर्डर दिया बिरयानी का। वाह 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 वाह।
बिरयानी चाहिए तो मजा आ गया उठाइए सर बिरयानी के बाद चाय तो बनती है नहीं और कापी राइट से ना बंद करें चिल्लम चौकी दोस्तों के साथ चुम्बन खेलते